अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों सुबह का मैं नहीं आया अपने इन परिंदों के पास। ये देखें दोस्तों, आओ आओ, ये लो मेरी जान, ये लो दोस्तों। ये बहुत भूखे हैं और नज़दीक एक प्लाट है, मैं वहीं से जो है ना घास लेकर आया हूँ। आ जाओ, आपने आना है दोस्तों। ये ना है, इनको मैं पक्का नहीं सकता। फिर ये मुर्गी है हमारी, तो इसके लिए हम पानी अरेंज करेंगे। ये दोस्तों पानी आ गया और ये मुर्गी बाहर निकल आई है। दोस्तों ये ग्रेन्स भी हैं इसके। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, ये लो खाओ खाओ। दोस्तों ये डर रही है, फ्राइडे वाले दिन आई थी, अभी भी डर रही है। इनको देखें दोस्तों, ये माशाल्लाह घास खा रहे हैं। देखे दोस्तों, नहीं खा रही दाना पानी, पता नहीं क्या मसला है इसका। इनको खोलें दोस्तों, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, ऑफ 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 ऑफ। देखिए दोस्तों, कूदते चले गए। इनको दोस्तों एक घास देते हैं। आ जाओ भैया, आ जाओ, आप भी आ जाओ पास। दोस्तों कैसे घास खाने लग गए हैं, ये देखें। और दोस्तों ये रैबिट है, इनका मैंने दरवाज़ा खोल दिया है, क्या पता ये आ जाए बाहर। दोस्तों मुर्गी खा रही है घास, वो देखें, वो देखें। चलो भाई, चलो उधर जाओ। दोस्तों मुर्गी अलग हो गई है, वो देखें बेबी चिक्स अलग हो गए हैं, और खरगोश अभी तक बाहर नहीं आए। दोस्तों मुर्गी पता नहीं वो नहीं खाती ग्रेन्स, दाने जो होते हैं गंदम के। पता नहीं बाजरी भी नहीं खाती, कब से आई है कुछ भी नहीं खा रही। पता नहीं ये क्या खाती जी। जहाँ से हम लेकर आए हैं ना, जहाँ से दोस्तों हम लेकर आए हैं, पता नहीं वो क्या खिलाते थे इसको, पता भी नहीं है। पता नहीं घास खाती थी। देखें घास तो खा रही है खरगोश के लिए जो मैं ले आया हूँ। दोस्तों वो देखें, सामने वाला दरख्त हिल रहा है बिल्कुल। इस वजह से हवा भी थी, तो मैंने सोचा इनको ज़रा खोलें, वरना ये पूरा दिन तो बंद थे दोस्तों। वो देखें दोस्तों, उसको मार रही है, वो देखें मुर्गी ने मार दिया बच्चे को। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, इधर आ जाओ आप।
दोस्तों जो रैबिट का घर है उधर पिंजरे के अंदर, तो आपने ये लाजमी बताना है कि वो इनके लिए सूटेबल है, मतलब कंफर्टेबल है या अनकंफर्टेबल है। आपने लाजमी कमेंट सेक्शन में बताइएगा। ये देखें दोस्तों, तो ये बेचारे बैठे हुए हैं आराम से, तो आपने बताना है इनके लिए कंफर्टेबल जोन है ये एनवायरनमेंट या इनके लिए और घर बनाएं। दोस्तों मुर्गी पानी पी रही है थोड़ा सा, ये देखें अब बस कर दिया इसने, पता नहीं शर्म करती है, पता नहीं क्या है मसला इसका। हमारे बेबी चिक्स तो माशाल्लाह शर्म भी नहीं करते। बेशर्म जो होते हैं ना ये वही है, लेकिन मुर्गी हमारी शर्म हया वाली है। वो देखें दोस्तों मारती है उसको। तो ये थी दोस्तों हमारी आज की छोटी सी वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो अहमद मिनी पेट ज़ू को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।